तो गाइस अभी मैं जा रही हूँ, मीटिंग में हो रही है। मेरा मैनेजर, मैं मालिक हूँ, ये मैनेजर है, इससे मेरे तो मालिक को भी हम चलते हैं। वो नारियल नीचे गिर चुका है। हाँ जी, तभी हम मीटिंग से आ चुके हैं, तभी मैं जाऊंगी फिर से जाकर। वो आ रही है। ये चुल्लू भर पानी है जिसमें डूब के मर जाओ। मर जा। मैं नहीं, मैं दूसरों को बोल रही हूँ, बट इसको सफाई करने वाला हो रखा है, गंदा हो रखा है। मेघना गो टू योर क्लास। बड़ा बड़ा डाडा। तो गाइस अभी मैं मीटिंग से आ गई हूँ और बारिश भी आ गई है। रन पास गो पास गो। गाइस अभी हो रही है बारिश। क्या कार्ड और गार्ड क्या कह रहा है तू? दिमाग चढ़ रहा है क्या? मुझे नहीं पता, वो उनके पास ही है, इसका मतलब वो लेके चले गए हैं। तो अभी हम जा रहे हैं। हाँ अभी मैं जाऊंगी रूम में और थोड़ा करूंगी रेस्ट, क्योंकि मेरी तबीयत नहीं है ठीक। तो बारिश हो रही है। सो हेलो गाइस, नमस्ते, सत श्री अकाल, राम राम, वेलकम बैक टू माई चैनल, वेलकम बैक टू माई व्लॉग। कैसे हैं आप सब? हम तो अच्छे हैं और यहाँ पे बारिश हो रही है जैसे कि आप से देख सकते हैं। तो अभी मीटिंग से आ गई हूँ मैं अपने रूम में जा रही हूँ, थोड़ी देर रेस्ट करूँगी, फिर मुझे वीडियो एडिट करना है। तो हम चलते हैं। टेल मी। Like, share, subscribe to Navadip channel and Radha. Okay. Say watch Navdeep video every day. Say watch नवदीप की वीडियो Navadip की वीडियो डेली देखो, every day. एवरी डे। यस, Every day. शेयर भी करो। Share भी करो. हाँ ठीक है, Love करो। full day, eh? सो गाइस अभी बारिश हो रही है तो मैं हेल्थ से आ गई हूँ। अभी मैं जा रही हूँ मेरे रूम में। बारिश हो रही है। बहारो बादल बरसाओ। रही 3:30 बजे क्लास भी लेनी है। बाथ टब है, किसी को नहाना हो तो फ्रेश पानी फील होता रहा डेली यहाँ पे। तो गाइस जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पे बाढ़ का मौसम हो गया है और हम इसी बाढ़ से लड़ते हुए एक कपड़े गीले कर दिए। तो गाइस अब सही चल। सो गाइस अभी यहाँ पे बाढ़ का मौसम हो गया है, यहाँ पे बहुत तेज पानी आ चुका है। हम तैर के जा रहे हैं और आपको आपके पास खबरें पहुँचा रहे हैं हम। अभी मैं जा रही हूँ हेल्थ में। ये देखिए आप अभी भी देख सकते हैं, कैमरा करो ना। पानी का बहाव बहुत तेज है, ये देखिए। अरे अपनी तरफ कैमरा करो। जैसे कि हम ये देखिए गाइस, रेस्क्यू ऑपरेशन अभी जारी है। ये आश्रम की बहुत बड़ी यूट्यूबर का रेस्क्यू किया जा रहा है। अगर हम नहीं पहुंचते तो हमको एक यूट्यूबर से हाथ धोना पड़ता है अभी। तो कुछ भी नहीं है गाइस, हम कोशिश करेंगे इन यूट्यूबर की थोड़ी मदद करने में। जैसे कि आप देख सकते हैं कि हम खुद फंस गए इधर आकर। इनका मेरे पास फोन आया था कि हिमेश मेरी मदद के लिए आओ। फोन आया था कि हिमेश मेरी मदद के लिए आओ। असली बहाव अभी मैं पानी से निकल के आ चुकी हूँ। अभी हम हेल्थ में जा रहे हैं सर्वाइव करते हुए, ताकि हम हेल्थ ओपन करके लोगों तक चाय पहुँचा सके। हमारी ज़िंदगी का मेन मकसद है लोगों को बचाना, उन तक चाय पहुँचाना। पकोड़े तो हम नहीं बना सकते बट चाय ज़रूर बना सकते हो, टोस्ट। क्योंकि पानी का बहाव बहुत ज़्यादा है। तो देखिए पहाड़ी इलाका है, यहाँ से कोई गिर गया तो बच नहीं पाएगा। बहुत तेज़ बारिश हो रही है आज यहाँ पे। अभी हेल्थ में चलते हैं। आज क्या फेवरेट है? अच्छी है, रुक जा सामान सेट कर दूँ। थोड़ा चाहिए, फिर भी लालच बुरी बला है, लालच बुरी बला है। स्मॉल ओके, ज्यादा थोड़ा हो जाएगा। शंभो ये ज्यादा हो जाएगा, इसका आधा कर दे। सदा शिवा। ये ले। यस थैंक यू। गरम ठंडा हो गया, परेशान।
गाइस अभी मैं सत्संग से आ गई हूँ, यहाँ पे हो रही है बहुत तेज बारिश। तभी मैं जा रही हूँ अपने रूम में। आज का दिन यही ख़त्म होता है। मिलेंगे कल एक नई वीडियो के साथ। टाटा बाय बाय, गुड नाइट। मिलेंगे कल एक नई वीडियो के साथ। बाय बाय।